पत्थर की मुंडेर पर बैठी मैं तालाब की ओर देख रही थी। दूर तक फैली जलराशि पर अलसाई सी अंगड़ाइयां लेती हुई एक के बाद एक लहरें चली आ रही थीं। हवा में अजीब सी खनक थी। शहर के कोलाहल को चुप कराता ये तालाब और इसके किनारे बना यह सांस्कृतिक भवन जहां संगीत, साहित्य और कला की त्रिवेणी का संगम होता रहता था, इसकी खुली छत पर बैठ मैं घंटों ढलती शाम के रंगों को अपने सीने में समेटते बड़े तालाब को देखती रहती। आज भी मैं लहरों संग डूब उतरा रही थी कि अचानक एक रूमानी गीत का मुखड़ा हौले से आकर कानों में गुनगुनाने लगा। जाने उस आवाज में ऐसी क्या कशिश थी कि मैं उसमें भीगती गई। शाम अचानक से सुरमई हो उठी। तालाब के उस पार बनी सड़क की स्ट्रीट लाइटों की रोशनी तालाब के पानी में झिलमिलाने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे मन के स्याह कैनवास पर किसी ने जुगनुओं को उतार दिया हो। मैं धीमे धीमे उस आवाज के जादू में बंधती जा रही थी। एक एक शब्द प्रेम जैसे तालाब की लहरों पर तैरता हुआ मुझ तक आ रहा था। सुरों में भीगी उन लहरों पर मैं जैसे बहती चली जा रही थी। बहिरंग में शायद संगीत का कोई कार्यक्रम था। जब भी दिल ने कोई दुआ मांगी, ख्यालों में तुम ही रहे छाए। जब भी दिल ने इश्क को सोचा, ख्वाबों में बस तुम ही आए। जाने कब उस आवाज की कशिश मुझे बहिरंग की ओर खींच कर ले गई। पैर अपने आप ही चल पड़े। मुक्ताकाश के मंच पर गायक और उसके सहायक वादक बैठे थे। सामने सीढ़ियों पर श्रोताओं की भीड़ बैठी गाना सुन रही थी। मैं भी उनके बीच जगह बनाती एक कोने में सीढ़ियों पर बैठ गई। सिर्फ आवाज में ही नहीं, उसके चेहरे में भी गजब की कशिश थी। कला की साधना में तपा एक परिपक्व गौरव से दीप्त चेहरा, गर्दन तक लहराते घुंघराले बाल, गाते हुए घुंघराली लंठे लापरवाह सी माथे और गालों पर झूल रही थीं। आंखें बंद कर जब वह आलाप ताने लेता तो ऐसा लगता मानो साक्षात कोई गंधर्व संगीत साधना कर रहा हो। मध्यम पीले उजास में डूबे लैंप की छाया में ढलती सांझ के रंग भी घूलकर उसके चेहरे पर फैल रहे थे। मेरे दिल की कश्ती सुरों के समंदर में डोल रही थी और उस रूमानी आवाज का जादू डोर बनकर उस कश्ती को और गहराई तक खींच कर ले जा रहा था। मंत्रमुग्ध श्रोताओं पर से बेपरवाही से फिसलती उसकी दृष्टि अनायास ही मेरे चेहरे पर ठिठक गई। हमारी आंखें मिली, मेरा दिल धड़का गया। फिर तो जैसे मेरा चेहरा उसकी आंखों का स्थायी मुकाम हो गया। आते जाते उसकी दृष्टि मुझ पर ठहर जाती, जिस तरह तेज धूप से त्रस्त कोई मुसाफिर किसी घने पेड़ की छांव में ठहर जाता है और मुखड़े की पंक्तियां, जब भी दिल ने इश्क को सोचा, ख्वाबों में बस तुम ही आए, गाते हुए उसकी गहरी नज़र जैसे आंखों के रास्ते मेरे दिल का हाल जानने को बेताब होती रही। 2.5 घंटे बाद जब औपचारिक रूप से कार्यक्रम खत्म हो गया, तो लोगों की भीड़ उसके चारों ओर उमड़ पड़ी, लेकिन वह न जाने किसे तलाश रहा था और वो जिसे तलाश रहा था वो तो खुद ही उसके सुरों में पूरी तरह भीग चुकी थी। आते हुए देख आई थी, अनुराग, यही नाम था उसका। तभी उसके सुरों में इतना प्रेम भरा था। अगले 2 दिन भी उसका कार्यक्रम था। मैं पहले ही पीछे वाली सीढ़ियों पर भीड़ में छुपकर बैठ आज फिर उसकी आंखें अपना ठिकाना तलाश रही थीं, मगर हर बार मायूस हो जातीं। कल वाली खुशगवार खुमारी आज आंखों में नहीं थी। मैं थोड़ा खुले में बैठ गई। जैसे ही उसकी नज़रें मुझ पर पड़ी, वह खिल उठा। उसके चेहरे की रंगत ने उसके दिल का हाल खुलकर कह दिया था। दिल कर रहा था कि वो यूं ही गाता रहे और मैं रात भर उसके सुरों की कश्ती में सवार हो प्रेम के दरिया में तैरती रहूं। तीसरे दिन मन बहुत उदास था। आज उसके गाने का आखिरी दिन था। कार्यक्रम के बाद मैं भीड़ में सबसे पीछे खड़ी थी। उसे घेरकर लोग बधाइयां दे रहे थे, लेकिन वह भीड़ को चीरते हुए धीरे धीरे मेरी तरफ आया, एक भरपूर नज़र से मुझे देखा और चुपचाप अपना फ़ोन नंबर लिखा हुआ कागज़ मुझे थमा दिया। आज 17 बरस हो गए हम प्रेम की कश्ती में सवार हो इकट्ठे सुरों के दरिया में तैर रहे हैं। मेरा चेहरा उसकी आंखों का स्थायी ठिकाना बन चुका है और मुझे देखकर उसकी बेतरतीब घुंघराली लंटें शरारत से गुनगुना उठती हैं। जब भी दिल ने इश्क को सोचा, ख्वाबों में बस तुम ही आए, वो ख्वाब जो हकीकत में बदल चुका है।